क्या इंसानों के अलावा भी कोई जानवर संगीत की धुन पर थिरक सकता है? जवाब है हाँ। सी लायंस ऐसे पहले नॉन ह्यूमन एनिमल्स हैं जिनके अंदर साइंटिफिकली ये साबित हुआ है कि वो रिदम और बीट्स को पहचान सकते हैं। एक सी लायन को जब म्यूजिक प्ले करके ट्रेन किया गया तो वो धुन के साथ सिर हिलाने लगा, बिल्कुल इंसानों की तरह। यह साबित करता है कि बीट पे रिएक्शन देना सिर्फ इंसानी स्किल नहीं है। क्या तुम्हारा कोई पेट भी म्यूजिक पे रिएक्ट करता है? कमेंट्स में बताओ।